एक घने जंगल में एक चतुर बंदर रहता था। एक दिन उसने मिट्टी से एक सुंदर बर्तन बनाया। अचानक बारिश हुई और बर्तन पानी से भर गया। बंदर ने सोचा, इस पानी का कुछ अच्छा काम करते हैं। उसने एक छोटा सा पौधा लगाया और उसी पानी से उसे सींचा। कुछ ही दिनों में वह पौधा एक बड़ा फलदार पेड़ बन गया। बंदर मुस्कुराया। उसकी मेहनत ने जंगल को जीवन दे दिया। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना